बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मौजूद हैं जलालपुर पीरवाला मौज़ा बहादुरपुर के अंदर। ये घर है भाई मोहम्मद खलील साहब का, जो सैलाब की ज़द में आकर इनका घर जो है वो तबाह हो गया, ख़त्म हो गया। हुकूमत की तरफ से भी कोई इमदाद नहीं पहुंची। हम गुजारिश करते हैं अली बाबा फाउंडेशन को, मोहम्मद नौमान भाई से, क्योंकि उन्होंने इस इलाके के अंदर पहले भी खिदमत की, कपड़ों की सूरत के अंदर, राशन की सूरत के अंदर उनका तावन जो है सैलाब की सूरत के अंदर उनका रहा। अब भी हम उनके साथ गुजारिश करते हैं कि इनके साथ जो है वो तावन किया जाए, ताकि ये बंदे भी अपने घर को बहाल करके अपनी ज़िंदगी जो है सुकून के साथ गुजार सकें।